सेंट्रो है और गाइस इसमें नॉइज आ रही थी, इसको हमने चेक किया गाड़ी में। इसका पावर स्टीयरिंग का पंप होता है ये, तो इसमें दिक्कत आ गई थी। ये हॉल है क्या? हाँ? तो ये हमने इसकी बेरिंग चेंज करी है। बेरिंग क्या है, ये बेरिंग है, ये ख़राब हो गई, बहुत ज़्यादा शोर कर रही थी। वैसे तो पंप भी 35-40 हज़ार का पंप है, और ये बेरिंग आप कम कॉस्ट में आप किसी भी मिस्त्री से आसानी से करा सकते हो। नॉइज़ गाड़ी में एकदम जीरो हो जाएगी, जो नॉइज़ होगी। सेंट्रो जिंग